हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जेब्रोनिक का 9500 मॉडल आया है और दोस्तों ये नो साउंड में, इसमें कोई भी साउंड नहीं है। अब नो साउंड में आप सोचेंगे कि भाई फ्यूज उड़ गए होंगे, ट्रांजिस्टर उड़ गए होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इसके अंदर अलग ही फॉल्ट है, देख सकते हो। कोई भी साउंड वाउंड नहीं है, मतलब हमने कनेक्ट वनेक्ट करके देख लिया। तो वीडियो थोड़ा सा जल्दी बनाई गई है क्योंकि दोस्तों होली के समय पे बनाई गई है वीडियो, होली से एक दिन पहले। और अभी आपको दिखाएंगे दुकान पे कितनी भीड़ है, आपको दिखाएंगे भीड़ देखना अभी कितनी है, क्योंकि दोस्तों जल्दी जल्दी में हम वीडियो बना पाए हैं। पर लेकिन आपको जेन्युइन सॉल्यूशन देंगे, ठीक है ना। आपने देख लिया जेब्रोनिक का टाव आ रहा है 9500 मॉडल। इसके अंदर प्रॉब्लम है, कोई भी साउंड नहीं आ रहा, कुछ भी, बस लाइट आ रही है, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों जल्दी से इसके पेज खोलते हैं, आपको पूरा कंप्लीट समझाएंगे क्या दिक्कत आती है, कैसे आपको चेक करना चाहिए, कहाँ चेक करना चाहिए और क्या क्या चेक करना चाहिए जब ऐसा आपके सामने फॉल्ट आए, ठीक है। इस फॉल्ट पे हमने पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन सेम ये फॉल्ट नहीं था, फॉल्ट कुछ और था उसमें। तो चलिए दोस्तों ओपन कर लेते हैं, क्योंकि नो साउंड में बहुत सारे फॉल्ट आ जाते हैं। अब कार्ड भी चल रहा है, साइड में लाइट भी आ रही है। तो हमने देखिए इसका मेन मदरबोर्ड बाहर निकाल लिया है यहाँ पे, ठीक है जी। बोर्ड एकदम साफ़ है, अभी रिपेयरिंग पेयरिंग नहीं है, बिल्कुल। होम थिएटर भी बिल्कुल नया कंडीशन में है, अभी तक कोई रिपेयरिंग इसमें नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों हम चेक करेंगे इसके फ्यूज़। देखिए लाइन से हमने बंद कर दिया, स्विच ऑफ कर दिया इसको, सेट को। आप देख सकते हो बोर्ड फ्रेश है एकदम, कोई तार वार भी नहीं कट रहा है अंदर, देख सकते हो वायरिंग एकदम फ्रेश है। और यहाँ पे लिया मल्टीमीटर, सबसे पहले करेंगे फ्यूज चेक। तो देखिए 00 ओम्स आ रहे हैं, यानी कि पहला फ्यूज ठीक है बिल्कुल। देखिए दिखाता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे जो फ्यूज़ लगे हैं ग्लास फ्यूज़। अब दूसरा चेक करते हैं जी। तो ये देखिए भैया दूसरा भी ठीक है हमारा, ठीक है, दोनों फ्यूज़ बिल्कुल ओके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब सेट को ऑन कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे हम सेट को करते हैं ऑन, ठीक है जी। हमने सेट को ऑन कर दिया चटकनी से। और यहाँ करते हैं ट्रांसफार्मर की वोल्टेज चेक, सही से लगाते हैं। देखिए ऑफ था ये, दोबारा ऑन कर लेते हैं, इसको हम ऑन कर लेते हैं। ट्रांसफार्मर की वोल्टेज चेक करनी होगी, ट्रांसफार्मर की जो मेन वोल्टेज है। देखिए यहाँ प्लग लगा दिया बोर्ड में, यह भी ऑफ़ कर लिया था, तो हम इसे हटा देते हैं यहाँ पे और यहाँ पे इसको लगा देते हैं। तो ठीक है, हमने यहाँ पे मेन लाइन में कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ ट्रांसफार्मर की वोल्टेज चेक करते हैं। मैंने देखिए 57 वोल्टेज, 57 वोल्टेज एसी की आ रही हैं। तो हाफ देखते हैं, हाफ भी सही आ रही है, मतलब ट्रांसफार्मर की जो ऑडियो के लिए वोल्टेज है वो ठीक है। अब यहाँ पे ऑडियो पे देखिए, यहाँ ऑडियो इनपुट होती है, हाथ लगा के देखना है। देखिए जो स्पीकर है कुछ भी हमिंग नहीं कर रहा है, ठीक है ना। देखिए कोई भी हमिंग नहीं कर रहा, मतलब यहाँ पे ऑडियो इन पे जो हमिंग करनी चाहिए, हाथ लगाते हैं भी भी सी होती है लेफ्ट राइट पे, वो भी कुछ नहीं हो रहा। तो चलिए स्पीकर चेक कर लेते हैं, स्पीकर तो ख़राब नहीं है। तो हमने स्पीकर कनेक्टर निकाल लिया, ये तो पूरा कनेक्टर समेत निकले, इसे वापसी लगाते हैं। इसके नीचे की तरफ से जो 2 पिन हैं वहाँ पे एक बार स्पीकर को और चेक कर लेते हैं। भाई स्पीकर भी ख़राब हो सकता है, ख़राब हो गया हो, चुमोन अंदर तार काट दियो। तो कंटिन्यूटी पे रीडिंग चेक करेंगे, 4-5 ओम के आसपास आनी चाहिए। तो जहाँ स्पीकर कनेक्टर लगा यहाँ चेक करें, देखिए 3-3.5 ओम का आसपास वेरिएबल कर दिया। देखिए तो ठीक है, स्पीकर भी ठीक है हमारा। तो भाई अब करना है मेन कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक, सप्लाई बननी है नहीं। देखिए 40 वोल्टेज यहाँ बननी है इस कैपेसिटर पे। अगले पे चेक करते हैं। तो देखिए भाई ये भी बननी है, क्योंकि कंपनी में कहा कि ये बोर्ड ही चेंज होगा। ऐसा क्या फॉल्ट है भाई, देखते हैं क्या फॉल्ट है। तो भाई देख सकते हैं यहाँ पे बोर्ड जो है टूटा हुआ है, ये देखिए। यहाँ देखा किसी ने कारकुरा के काम था, लेकिन हुआ नहीं। तो यहाँ पे जो है ना बोर्ड बहुत सारा टूट रहा है, ये देख सकते हो। ये देखिए बोर्ड बिल्कुल ही अलग है। तो इसका बेस्ट सॉल्यूशन क्या, आप सोचेंगे कि भाई यहाँ पे स्क्रैच करो, हल्का हल्का प्रिंट को स्क्रैच करो और सोल्डिंग बना के प्रिंट बना दो। तो भाई सबसे बड़ी गलती आप यहीं पे कर देते हो। 2-4 दिन 1 महीने बाद ही कस्टमर फिर से ले आएगा। तो आपको करना क्या है भाई, जहाँ से प्रिंट आ रहा है और जहाँ पे लास्ट जा रहा है वहाँ से वहाँ तक आपको तार उठा के लगाने हैं। यहाँ पे प्रिंट पे जंपर नहीं करना है, वहाँ से वहाँ तक आपको तार ही उठा के सोल्डिंग करनी है भाई। जहाँ से शुरू है और जहाँ पे एंड है, ठीक है ना। जहाँ पे शुरू है और जहाँ पे एंड है आपको तार लगाने हैं। आपको कोई भी जो है ना स्क्रैच करके सोल्डिंग नहीं करनी। आप समझे कि भाई स्क्रैच कर दो दोनों तरफ से प्रिंट को और सोल्डिंग जमा के लाइनिंग बना दो, तो आपको वो नहीं करना। अब देखिए मैं करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों इस तरह से करना है आपको, जैसे मैंने किया। आपको होगा कि सर आपने क्या गंदा सा कर दिया। तो भाई मैं आपको बताता हूँ जेन्युइन सॉल्यूशन तो यही है, वरना मैं भी कर सकता था उसको और ग्लू डाल के। तो भाई इसका जेन्युइन सॉल्यूशन यही है। और अब हमारा होम थिएटर चल चुका है। एक प्रिंट मैंने पूरा फाड़ दिया था क्योंकि वो जला हुआ था अंदर तक। तो देखिए दोस्तों हमने सारे जंपर लगाए जो जो प्रिंट जले हुए थे, मतलब टूटे हुए थे। ये गिर के टूट गया होगा। तो हमारा देखिए दोस्तों, भाई देख सकते हैं भीड़ कितनी है यहाँ पे। आज हम सभी भाई बहन, मतलब जितने बंदे हैं काम करने वाले, सभी लगे हुए हैं अपने अपने काम में। तो मेरा काम अलग है SMD में, जो हार्ड वर्क है, इनका नॉर्मल काम है। तो देखिए दोस्तों
ये देखिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है, बहुत अच्छे से बेस चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। और हमारे सिस्टम बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। हम आपको वीडियो में स्पेशल ये दिखाने वाले थे कि आज भीड़ बहुत ज़्यादा है, तो सिस्टम हमारा ओके चल चुका है। यही प्रॉब्लम थी छोटी सी। आज की वीडियो इतनी थी दोस्तों। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।